कहती भारत बेंज ट्रकर माइलेज सबुठू अधिका अलग जिते सब ट्रक अच्छी किंतु कन्फर्म एपर्तंत कहीं कहीपर ना एक्चुअली माइलेज केते कंपनी वाला भी कन्फर्म आपको कहबेनी। देखो मोर भारत बेंज ट्रक आज ठिया गाड़ीटा खाली अच्छी खाली गाड़ी। आज मु अच्छी केन्द्रापड़ा जिलार श्यामसुंदरपुर ठारे श्यामसुंदरपुर आज आम जा पारादीप खाली गाड़ी नहीं चेक करवा एक्चुअली माइलेज केते आसे आर ऑनबोर्ड माइलेज मापिया देती। चलतु आम देखा देखो आम ट्रक रे बसीगले एबे यार माइलेज मापिबापी पूरा पूरी कंप्यूटर सिस्टम देती तेणु आमको विशेष किसी अकलिया हेनी। देखो एठी गोटे ट्रिप स्विच देती बर्तमान सुधा ए गाड़ी बर्तमान जीरो कर दिया है। बर्तमान सुधा 2.5 किलोमीटर चलती एटा को आम जीरो करदे टिपी धरले जीरो हो देखु जीरो हो गला। बर्तमान माइलेज को भी जीरो करदे ये ट्रिप स्विचटा चिपिकी रखिले किसी समय जीरो हो देखु जीरो भी हो गला माइलेज भी जीरो बर्तमान सबकि जीरो। बर्तमान आम पारादीप अभिमुखे यात्रा करवा। पारादीप ये 40 किलोमीटर दूर हम पारादीप पहुँचला बेलू केते किलोमीटर हो एवं माइलेज केते हो पूराटा आम आज देखा। चलतु जी एसी भी चल दबा बिना एसी रे जाइबन भारी जोर गरम होची। विथ एसी रे आम आज चेक करवा माइलेज केते झाड़ भी बाहर भारी जोर। किलोमीटर भी चलिए आरंभ करछि। मु बर्तमान एयर कंडीशन रे ही जाऊँ। एयर कंडीशन चली देखो एयर कंडीशन ऑन अच्छी ठंडा ठंडा हवा आसूची। गाड़ी स्पीड भी मु 50 रखी अधिका रखुनी 50 किलोमीटर पर आवर रे ही चलेबा बेसी रगड़ा रगड़ी दौड़ा दौड़ी करवानी। देखा माइलेज केते एक्चुअली हो समस्त गोटे प्रश्न जी भी मो भारत बेंज देखुची आपणकर तो बढ़िया माइलेज थी बहुत पैसा हो आपण तो तेल पैसा रे धनी होइजिबे माइलेज आपणकर एते जबरदस्त केते माइलेज हेइथिबो 5-10 हजार टका गोटे ट्रिप रे लाभ हो तो खाली तेल बाबद मत कहते आज देखी नवा। चलतु पूरा पारादीप पहुँच के आम देखी।
41.1 किलोमीटर पूरा 41.1 किलोमीटर आम चलैक आसलु श्यामसुंदरपुर पारादीप देखी पारे ये बर्तमान मु पार्किंग रे पहुंची जाइए आम घर पाख पार्किंग रे किसी किसी जगह जाम हो कम्प्लीट आम टॉप गियर आसपार नथुलु तापाई हुए तो 0.1 किलोमीटर कम हो पारे किंतु भारतीय रास्ता तो या ही हम कम्प्लीट फ्री आपड़ जापरें तेज से आसिक बर्तमान एवं खुलासा को जाऊँगी केते माइलेज भारत बेंज ट्रक आसतु देखा देखु 41.1 किलोमीटर बर्तमान केते हम 5.3 पूरा देखी नि जो मैंने भावुले भारत बेंज 6 किलोमीटर 7 किलोमीटर जाऊ से सब कि भूल खाली गाड़ी आसला आउ जो भाई टिके जाम आसला हुए तो 5.4 हो पार बेस रु बेसी अधिका हेनी जी आम टे भिड़ भाड़े आसले तेज खाली रास्तार 5.4 हो पारे किंतु वर्तमान 5.3 किलोमीटर पर लिटर रे गाड़ीटा आमर आसला श्यामसुंदरपुर पारादीप ऑन नेशनल हाईवे 5 तेज बुझीपारे किंतु जहाँ भारत बेंजर गोटे भल मीटरटे दे देछि जे एवरेज केते माइलेज देखौछि सेटा आपण माने कन्फर्म हो पारे जानीपारे जहाँ आपण मानकर सन्देह तो दूर हो जाइथिबो नेक्स्ट टाइम केबे देखि नबा जे लोड गाड़ी रे माइलेज केते देखौछि आम भारत बेंज आज एतिकी रहिली नमस्कार।